गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल सामियास वर्ल्ड। इट्स मी सामिया। सो आज हम लोग बाहर आए हैं एंड अभी बहुत ही ज़्यादा रेन हो रहा है। तो यहाँ गुवाहाटी में हूँ मैं अभी। तो यहाँ पे फ्लड भी हो गया है, 3 दिन से फ्लड का मतलब हो रहा है। तो इसलिए यहाँ पे सब स्कूल एंड कॉलेजेस बंद है एंड बहुत ही एक्सट्रीम लेवल का फ्लड हो रहा है। मेरे पास कुछ वीडियोस रह जाएगा तो मैं ज़रूर आपको यहाँ पे डाल दूँगी, आप लोग देख लीजिएगा कि कितना एक्सट्रीम लेवल का मतलब फ्लड हुआ है। इधर फ्लड होता है फिर रात को सूख जाता है। पूरे दिन धूम मचाओ, खाओ पियो मौज मनाओ, पूरा धमाल है एकोलैंड, सबसे कमाल एकोलैंड। आरु আমার टोला नहीं आया टोला वे मेरा टोला नहीं आया टोला वे मेरा टोला नहीं आया टोला। এই হৈছে অসমৰ পৰিৱেশ। एंड अभी तो थोड़ा थोड़ा बारिश हो रहा है तो हम लोगों ने सोचा हम लोगों को अभी तो जाना पड़ेगा घर, तो थोड़ा सा शॉपिंग बाकी है, थोड़ा सा कर लेते हैं। बट रास्ते में बहुत ही मतलब पानी है, सो देखते हैं कि कर पाएंगे कि नहीं। कर पाएंगे तो कर लेंगे, नहीं तो बाहर जाके फिर घूम के आना पड़ेगा। हम लोग देखते हैं कि वहाँ पे पानी है कि नहीं। एंड सब जगह अभी ब्लॉक है, फैंसी बाज़ार भी ब्लॉक है, पानी है। जू रोड भी उधर बहुत ही पानी हो रहा है। सो देखते हैं कहाँ जा सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हो थोड़ा थोड़ा बारिश हो रहा है एंड वेदर भी बहुत ही मस्त होके रखा है, बट पानी के लिए थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा है। एंड जाते हैं, देखते हैं कि पानी कैसा है। पानी कम होगा तो हम लोग जाएंगे, बहुत जगह जाएंगे। एंड पानी तो मैंने सुना है फैंसी बाज़ार में बहुत ही ज़्यादा हो रखा है, इसलिए हम लोग उधर नहीं जाएंगे। एंड सामने किसी मॉल में जाएंगे, रुद्राक्ष मॉल में जाने का प्लान है। सो देखते हैं। तो गाइस यहाँ पे तो पानी नहीं हुआ है अभी तक, मतलब ज़्यादा एक्सट्रीम लेवल का नहीं हुआ है। कल बहुत ही यहाँ पे फुटपाथ तक यहाँ पे पानी उठ गया था। ये रेड मार्क जो देख पा रहे हो उधर तक पानी फुल हो गया था। आज बहुत ही अच्छा है। सो देखते हैं, बस चलो देखते हैं। सो गाइस हम लोगों का प्लान था भांगा घर जाने का, बट वहाँ पे बहुत ही पानी होके रखा है मैंने सुना है। तो यहाँ पे ट्रेंड्स है, रिलायंस ट्रेंड्स, वहाँ पे कलेक्शन अच्छा नहीं है, प्लस क्वालिटी भी अच्छा नहीं है। बट मुझे थोड़ा अर्जेंट शॉपिंग करना है, तो देखते हैं वहाँ पे कपड़ा मुझे पसंद आए तो लेंगे। एंड अभी चलिए रिलायंस ट्रेंड में चलते हैं। मुझे ये वाला टॉप पसंद आया था, बट ये जो कपड़ा है सी थ्रो है, मतलब सी थ्रो यहाँ पे ज़्यादा कलेक्शन में सी थ्रो ज़्यादा है। सो ये वाला ड्रेस मुझे पसंद आया है, पता नहीं कैसा है। इसमें स्लीव्स लगाना बाकी है। एंड बाकी कैसा लुक्स दे रहा है आप लोग मुझे कमेंट करके बताओ। तब तक तो मैं खरीद ही चुकी होंगी, बट फिर भी ऐसा है फुल लेंथ। हम लोग मॉल से आ गए हैं। वहाँ पे मुझे एक येलो कलर का ड्रेस पसंद आया, बट क्वालिटी ज़्यादा अच्छा नहीं है, इसलिए मैंने सोचा कि और कुछ ड्रेस देख लेते हैं पहले। एंड पता नहीं जाना होगा कि नहीं होगा तो हम लोग कल जाएंगे या फिर परसों जाएंगे, पर जाना तो है। तो व्लॉग में बने रहिए।
यहाँ पे कुछ सारे मतलब कपड़ा देख लेते हैं। पैंटालून्स है, शुगर का भी है, मुझे शुगर का कुछ खरीदना भी है। एंड चलिए अभी चलते हैं, दिखाते हैं मॉल। सो गाइस अभी हम लोग पहुंच गए हैं रुद्राक्ष मॉल में। मैं पहले भी आई हुई हूँ, बट अभी यहाँ पे देखते हैं कुछ अच्छा सा कपड़ा मिल जाए। यहाँ पे शुगर भी है एंड क्या है, बहुत कुछ है। और सिटी सेंटर से थोड़ा छोटा है, बट सिटी सेंटर में ज़्यादा अच्छा मिलेगा आपको। बट प्राइस भी वैसा ही होगा, प्राइस भी ज़्यादा होगा, बहुत ही ब्रांड का मिलता है। यहाँ भी ब्रांड का है, मतलब थोड़ा सा चीप में मिलेगा। तो यहाँ पे देखते हैं